हेलो यूट्यूब, क्या हाल है सब दोस्तों का। दोस्तों मैं आज आपको आईफोन 6 का डिस्प्ले चेंज करने का बताने लगा हूँ। आईफोन 6 कैसे डिस्प्ले चेंज करते हैं। ये कस्टमर का मोबाइल है, ये टूट गया है, ये देखें। और इसको हम इसका डिस्प्ले चेंज करेंगे। सिलिकॉन उतार रहे हैं। ये आईफोन 6 नॉर्मल है। इसका डिस्प्ले देखें किस तरह ऊपर की तरफ आ गया है, इसलिए और आधा टूट भी गया है, ये देखें। अब इसको हम डिस्प्ले यहाँ से पहले दो ने लिया, इनको ओपन करेंगे। ओपन करके फिर आराम से यहाँ से इसको, तो पहले खुला हुआ है वैसे तो दोनों नीचे से पेच खोल लिए और इसको आराम से मैं ओपन कर लूँगा। इस तरह आप इसको आराम से, यहाँ पे जैक लगे होते हैं, जैक को आप आराम से इस तरह से ओपन करते जाएं, जैक खुलते जाएंगे खुद ब खुद ही। और ये देखें, और जब इसको जैक खुल जाए आप इसको थोड़ा सा नीचे की तरफ करके, ऐसे नीचे की तरफ हिला के करके, तो फिर इसको खोलें, क्योंकि ऊपर इसके जैक लगे होते हैं। ये खुल गया है। देखें ये खुल गया है। इसको यहाँ पे सपोर्ट दे लें। उसके बाद ये देखें, पहले भी मोबाइल खुला हुआ और किसी ने इसके एक और दो पेच नहीं लगाए हुए हैं। अब हम इसके ये पेज खोलेंगे। उसको याद नहीं रहे, यहाँ से गुम हो गए या कुछ भी हुआ, इस तरह हो गया। फिर आप इसको स्ट्रिप को उतार लें आराम से, इधर से भी, यहाँ से भी। ये डिस्प्ले अलग हो गया। दोस्तों मैं हर वीडियो में आपको बोलता हूँ कि आप सबसे पहले नई कोई भी चीज़ है उसको लगाने से पहले आप पहले उसको टेस्ट कर लें। टेस्ट करने के बाद फिर आप उसको लगाएं, क्योंकि आपके लिए सबसे अच्छी बात है। अगर ख़राब होगी तो आपकी वापस हो जाएगी ये चीज़, नहीं तो ये आपको फिट करने के बाद वापस नहीं होती। इस वजह से हम इसको पहले ही चेक कर लेते हैं, लगाने से पहले, फिट करने से। ये हो गया। अब इसको हम यहाँ से इसका पावर बटन ऑन करेंगे। ये देखें डिस्प्ले इसका चल गया है। अब आप इसको पावर ऑफ कर दें मोबाइल की। उसके बाद आप ये डिस्प्ले इधर रख लें और वो वाला साथ रख के, और आप इधर अपना एक डायग्राम बना लें। ऊपर जो पेज आप खोलेंगे उनको उस जगह से तरतीब से रख लें और डिस्प्ले के इस तरफ लगाते जाएं। सबसे पहले आप नीचे से शुरू करें, खोल लें, नीचे से करके इनको अलहदा करके इधर रख दें। ये पेज जो खोलें आप इधर साइड पे रख लें।
ये खोलें, ये आप इधर साइड पे रख लें पेज, और ये खोल के आप ऊपर की तरफ रख लेंगे तो आपको याद भी रहेगा और भूलेंगे भी नहीं आप। इसलिए सबसे बेहतर है मैं आपको डिस्प्ले खोल के दिखाता हूँ। तो मैंने ये चेंज कर लिया है, ये इसका पुराना डिस्प्ले है, इससे मैंने सब कुछ उतार के इस नए डिस्प्ले पे लगा दिया है। सही है। अब इसको बड़ी एहतियात के साथ आप लगाएंगे। इसके लिए ये आपको लगाने के लिए इस तरह डिस्प्ले को रखें, सबसे बड़ी एहतियात से लगाएं, और जब क्लिक करें तो सेट समझो ठीक बैठा है। ये देखा, ये इसकी निशानी है, जब सही बैठ जाए डिस्प्ले तो क्लिक करेगा। ये बैठ गया सब कुछ। अब आप इसकी जो ऊपर वाली है इसको लगाएं। इसको लगाएं। इसके पहले पूरे नहीं थे, इसलिए आप एक यहाँ पे लगा लें ताकि इसका सही बैठ जाए। ठीक है, नीचे की इतनी ज़रूरत नहीं है, नीचे वालों की। उसके बाद आप अपने डिस्प्ले को बड़े आराम के साथ, पहले मैं इसका एक निकाल लूँ पेज, फिर आप इस डिस्प्ले को बड़े आराम से पहले इस तरफ से अंदर की तरफ करें, ऐसे इस तरह, फिर आराम से डिस्प्ले आप इसको ऐसे बिठाते जाएं। ये लीजिए, फिर ये नीचे 2 पेज लगाएंगे हम। लीजिए, डिस्प्ले लग गया है बिल्कुल फिट। अब इसके पावर ऑन करते हैं। कोई भी चीज़ मुश्किल नहीं है, आप घर बैठे आराम से हर चीज़ को कर सकते हैं, लेकिन कोई भी चीज़ है उसको खोलने से पहले उसका मुकम्मल आप अपने लिए तजुर्बा हासिल कर लें। कोई भी है वीडियो देखें, 2-3 दफ़ा देखें, 4 दफ़ा देखें, चाहे 10 दफ़ा देखें, उसके बाद आप किसी भी चीज़ को ओपन करना शुरू करें, उससे पहले नहीं, क्योंकि इस तरह आप नुकसान करेंगे अपना बहुत ज़्यादा। इसने मांगे इसका कोड इसका कस्टमर ने लिखा हुआ है 66844। गुड। अब ये पिन मांग रहा है, अब इसकी पिन दूंगा मैं। पिन कस्टमर लिखी है 2315। गुड। ये देखें, नेटवर्क भी आ गया ऊपर और डिस्प्ले भी बिल्कुल ठीक है। मेरी वीडियो देखने का शुक्रिया।
मेरी वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट्स भी करें और सब्सक्राइब भी करें। शुक्रिया, थैंक यू।